अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, कैसे हैं आप लोग? क्या हाल है आप लोगों के? आई होप आप लोग सब ठीक होंगे। और मैं आज आप लोगों को हाइड्रेलिन सिरप के बारे में बताने वाली हूँ। ये सिरप बेसिकली कफ़ सिरप है, बहुत ही ज़बरदस्त सिरप है। इसमें 4 कंपाउंड मौजूद होते हैं, आप लोग देख सकते हैं इसमें 4 कंपाउंड मौजूद होते हैं। ये सिरप क्या काम करता है? अमाइनो फिलाइन जो है इसमें बेसिकली ब्रोंकोडाइलेटर मौजूद होता है। ये अद्वियात में पाया जाता है। ये जो है सांस की नाली अक्सर ब्लॉक होने लग जाती हैं किसी भी प्रॉब्लम की वजह से, डस्ट या और भी वजूहात होती हैं, तो ये उनको खोलने में मदद देता है। नंबर 2 पे आप लोग देख सकते हैं डायफिनाइड्रामाइन मौजूद है इसके अंदर। ये क्या काम करता है? ये जो है एंटी एलर्जिक होता है। नाक से पानी आना, आँखों से पानी आना, इसके अलावा किसी भी तरह की एलर्जी को, गले में अक्सर ख़ारिश हो जाती है, उन सब को दूर करता है। तीसरे नंबर पे हमारे पास आ जाता है अमोनियम क्लोराइड। अमोनियम क्लोराइड क्या काम करता है? बलगम या रेशे को बाहर निकालने में मदद देता है। और जो है चौथे नंबर पे हमारे पास आ जाता है मेंथोल। मेंथोल अक्सर टूथपेस्ट वगैरह में भी पाया जाता है। ये गले की ख़राश हो गई, गले में सूजिश और जो छाती से आवाज़ें आती हैं बच्चों के अक्सर बड़ों के, उन सब को भी दूर करता है। बहुत ही ज़बरदस्त सिरप है। आप लोग इसका कफ़ हो बड़ों को या बच्चों को पी सकते हैं आप लोग आराम से। आप लोग इसकी कीमत देख सकते हैं, 139 रुपये लिखा हुआ है इस पर। बहुत ही ज़बरदस्त सिरप है कफ़ के लिहाज से। और ये सिरप आप लोग देख सकते हैं अडल्ट्स में जो है 1 to 2 टी स्पून्स जो है 4 to 6 आवर के बाद आप लोग पी सकते हैं। इसके बाद चिल्ड्रन में जो है 2 साल से छोटे बच्चों को आप लोग ये सिरप नहीं दे सकते। 2 साल के ऊपर के बच्चों को आप लोग पिला सकते हैं ये सिरप। 2.5 ml आप पिला दें बच्चों को। उसके अलावा जो है 7 to 12 ईयर के बच्चों को जो है 5 ml 1 टीस्पून आप पिला सकते हैं 4 to 6 आवर के बाद, ठीक है। और इस हाइड्रेलिन सिरप जो है आप लोग ड्राइविंग कर रहे हो या फिर आप लोग कोई भी मशीनरी का काम कर रहे हो तो आप लोग एहतियात करें, इस सिरप को जो है यूज़ नहीं करें, क्योंकि इसमें गुनूदगी भी मौजूद है, मतलब बहुत नींद आने लग जाती है। तो आप लोग जो है सिरप को उस वक्त इस्तेमाल नहीं करें। बाकी आप लोग सब कर सकते हैं। और अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि आपको मेरी वीडियोस मिल सकें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियोस।